प्यारे बच्चों, यह देखो कैडबरी डेयरी मिल्क। कैडबरी डेयरी मिल्क को हिंदी में कैडबरी डेयरी मिल्क चॉकलेट बोलते हैं। बहुत ही क्रीमी, मीठी और मुलायम दूध जैसी चॉकलेट। या देखो बच्चों, ये कैडबरी डेयरी मिल्क चॉकलेट है। प्यारे बच्चों, यह देखो किट कैट। किट कैट को हिंदी में किट कैट चॉकलेट बोलते हैं। कुरकुरी वेफर लेयर के साथ हल्की मीठी और क्रंची। या देखो बच्चों, किट कैट चॉकलेट है। प्यारे बच्चों, ये देखो कैडबरी 5 स्टार। कैडबरी 5 स्टार को हिंदी में 5 स्टार चॉकलेट बोलते हैं। चबाने वाली कारमेल जैसी टॉफी या देखो टेक्सचर बच्चों, वाली। 5 स्टार चॉकलेट है। प्यारे बच्चों, ये देखो पार्क। पार्क को हिंदी में पर्क चॉकलेट बोलते हैं। कैडबरी पर्क एक मीठा चॉकलेट वेफर स्नैक है, जिसे स्वाद के लिए खाया जाता है, न कि स्वास्थ्य लाभ के लिए। देखो बच्चों, पर्क चॉकलेट है। प्यारे बच्चों, यह देखो नेस्ले मंच। नेस्ले मंच को हिंदी में नेस्ले मंच चॉकलेट बोलते हैं। बहुत क्रंची वेफर और हल्की चॉकलेट कोटिंग। या देखो बच्चों, मंच चॉकलेट है। प्यारे बच्चों, यह देखो कैडबरी सिल्क। कैडबरी सिल्क को हिंदी में कैडबरी सिल्क बोलते हैं। बहुत स्मूथ, क्रीमी और मेल्ट होने वाली मीठी चॉकलेट। या देखो बच्चों, डेयरी मिल्क सिल्क चॉकलेट है। प्यारे बच्चों, यह देखो स्निकर्स। स्निकर्स को हिंदी में स्निकर्स चॉकलेट बोलते हैं। मूंगफली प्लस कारमेल प्लस चॉकलेट, भारी और एनर्जी से भरपूर स्वाद। या देखो बच्चों, स्निकर्स चॉकलेट है। प्यारे बच्चों, यह देखो मार्स बार। मार्स बार को हिंदी में मार्स बार चॉकलेट बोलते हैं। सॉफ्ट नुगट और कारमेल के साथ मीठा और रिच स्वाद। या देखो बच्चों, मार्स चॉकलेट प्यारे है। बच्चों, यह देखो ट्विक्स। ट्विक्स को हिंदी में ट्विक्स चॉकलेट बोलते हैं। बिस्किट बेस प्लस कारमेल प्लस चॉकलेट, क्रंची और मीठा। 10 बाउंटी नारियल या देखो कोकोनट का बच्चों। अलग और हल्का च्यूवी स्वाद। या देखो बच्चों, ट्विक्स चॉकलेट है। प्यारे बच्चों, यह देखो बाउंटी चॉकलेट। बाउंटी चॉकलेट को हिंदी में बाउंटी चॉकलेट बोलते हैं। बहुत ही क्रीमी, या देखो मीठी बच्चों, और बाउंटी मुलायम चॉकलेट है। दूध जैसी चॉकलेट। प्यारे बच्चों, यह देखो गैलेक्सी चॉकलेट। गैलेक्सी चॉकलेट को हिंदी में गैलेक्सी चॉकलेट बोलते हैं। मीठी, क्रीमी और या मेल्ट देखो इन माउथ बच्चों, गैलेक्सी है। चॉकलेट है। प्यारे बच्चों, यह देखो फेरो रोशे। फेरो रोशे को हिंदी में फेरो रोशे चॉकलेट बोलते हैं। इसका स्वाद कुरकुरा, क्रीमी और हेजलनट की रिच मिठास वाला होता है। या देखो बच्चों, फेरेरो रोशर चॉकलेट है। प्यारे बच्चों, यह देखो टोब्लेरोन। टोब्लेरोन को हिंदी में टोब्लेरोन चॉकलेट बोलते हैं। इसका स्वाद मीठा, क्रीमी और शहद व बादाम नूगट के कारण हल्का कुरकुरा होता है। या देखो जो बच्चों, इसे एक टोब्लेरोन खास टोब्लेरोन स्विस चॉकलेट है। का स्वाद देता है। प्यारे बच्चों, यह देखो हर्शीज मिल्क चॉकलेट। हर्शीज मिल्क चॉकलेट को हिंदी में हर्शीज मिल्क चॉकलेट बोलते। एच थोड़ा ज्यादा कोको वाला। या देखो बच्चों, हर्शीज मिल्क चॉकलेट है। प्यारे बच्चों, यहाँ देखो नेस्ले क्रंच। नेस्ले क्रंच को हिंदी में नेस्ले क्रंच चॉकलेट बोलते। एच चॉकलेट में क्रिस्पी या राइस देखो के बच्चों, छोटे-छोटे क्रंच चॉकलेट है। प्यारे बच्चों, यह देखो मिल्की वे। मिल्की वे को हिंदी में मिल्की वे चॉकलेट बोलते। एच बहुत सॉफ्ट, एरी और मीठा नूगट स्वाद। या देखो बच्चों, किंडर मिल्की वे चॉकलेट। प्यारे बच्चों, यह देखो एम एंड एम्स। एम एंड एम्स को हिंदी में छोटी एम एंड एम्स चॉकलेट बोलते हैं। कैंडीज, बाहर क्रंची शेल और अंदर चॉकलेट। या देखो बच्चों, M&M's चॉकलेट है। प्यारे बच्चों, यह देखो किंडर बुएनो। किंडर बुएनो को हिंदी में काइंडर बुएनो चॉकलेट बोलते। एच हल्का वेफर प्लस क्रीमी हेजलनट, बहुत स्मूथ स्वाद। देखो बच्चों, किंडर बुएनो चॉकलेट है। प्यारे बच्चों, यह देखो लिंट लिंडोर। लिंट लिंडोर को हिंदी में लिंट लिंडोर चॉकलेट बोलते हैं। बाहर हल्की शेल और अंदर बहुत या सॉफ्ट देखो मेल्ट बच्चों, होने वाली लिंडोर चॉकलेट है। प्यारे बच्चों, यह देखो नेस्ले एयरो। नेस्ले एयरो को हिंदी में नेस्ले एयरो चॉकलेट बोलते हैं। अंदर हवा जैसे बबल। या देखो बच्चों, बहुत हल्की और एरो मेल्ट चॉकलेट इन है। माउथ।